कैसे इस लड़के ने कुल्हाड़ी से दुनिया का सबसे बड़ा ईगल बना दिया। दरअसल दोस्तों, कुछ महीने पहले की बात है। इसको खेत में एक ईगल का बच्चा मिलता है और ये लड़का उसको पानी पिलाता है और उसे अपने घर ले आता है। धीरे धीरे ईगल बड़ा होने लगता है और इन दोनों में बहुत अच्छी बॉन्ड बन जाती है। अब ये लड़का जहाँ जहाँ जाता, ईगल भी इसके साथ आती और इस लड़के को भी ईगल से इतना प्यार हो गया था कि ये ईगल के बिना एक मिनट नहीं रहता। लेकिन एक दिन अचानक से ईगल की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और एक दो दिन बाद उस ईगल की मौत हो जाती है, जिसे देख ये लड़का तो सदमे में चला जाता है। लेकिन तभी इसका दोस्त वहाँ आता है, जो कि एक बहुत बड़ा कलाकार होता है और उससे इसकी ये हालत देखी नहीं जाती। तो वो एक कुल्हाड़ी को काट कर अपने दोस्त के लिए एक जिंदा ईगल बनाने लगता है। लेकिन क्या ये एक जिंदा ईगल बनाकर अपने दोस्त को ठीक कर पाएगा या फिर नहीं, वो देखने से पहले आप दूध और शराब में क्या पीना पसंद करोगे? दूध को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और ये काम वही करेगा जो दूध को पसंद करेगा। कोई शराबी बेवड़ा नहीं। बेवड़े कृपया वीडियो से दूरी बनाए रखें। तो देखो इसने कितना बड़ा और शानदार ईगल बना दिया।